बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। SSER यूट्यूब चैनल में खुशामदीद जी। हमारे पास यह चाइना की LDI है जी, LED टेलीविज़न। तो इसको हम देखते हैं कि क्या फ़ॉल्ट है और इसे कैसे रिपेयर करना है। अब हम इसकी AC लगा देते हैं, जैसी लाइन 220 वोल्ट में, और फिर देखते हैं जी। इसकी AC लाइन हमने लगा दी है जी। LED ग्लो कर रही है रेड वाली। इसका पावर ऑन करते हैं रिमोट से। तो जी ऑन हो गई है जी। इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। जी इसका कार तो चल रहा है जी, तस्वीर भी आ रही है, पिक्चर आ रही है। इस LED का साउंड नहीं आ रहा जी। पिक्चर बिल्कुल ठीक आ रही है, साउंड नहीं आ रहा। वॉल्यूम पूरा 100 पे है जी, लेकिन साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा, आवाज़ नहीं आ रही। तो अब इसको खोल कर देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है और क्यों नहीं आ रही जी आवाज़, साउंड। फिर आपको दिखाते हैं। अभी इसको हम जल्दी जल्दी खोल लेते हैं जी, और फिर इसको रिपेयर करते हैं जी। LED को हमने खोल लिया जी। तो अब इसके जो पैनल के जो नट्स हम खोल लेते हैं। फिर पैनल को उल्टा के नीचे इसका कार्ड लगा हुआ है जी, इसको देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। इसका साउंड क्यों नहीं आ रहा, तो अभी हम देखते हैं जी। पैनल के नट्स हमने खोल लिए हैं जी। इसको अब उठाते हैं। ये जैक लगा होता है जी, LVDS। इसको उतार लें और इसका ख्याल रखें जी। इसको जिस तरीके से निकाला है उसी तरह से लगाना भी है। ज़रा डबल तार जो इसके वोल्टेज होते हैं जी, इधर लगानी है, इधर एक पिन कम होती है, इस तरफ लगानी है। तो अभी हम देखते हैं जी क्या हुआ है जी। जो इसके इन्वर्टर की हैं जो पिन जो भी निकालने, इस पैनल को साइड पे कर दें। तो अब हम इसको देखेंगे जी क्या प्रॉब्लम है, इसका गौर से मुआयना करेंगे जी। इसके जैक को हम लगाते हैं 220 वोल्ट में हमने लगा दिया है जी जैक को। और इसकी जो रेड LED ग्लो हो गई है। इसको रिमोट से ऑन करेंगे। अब इसके वोल्टेज चेक करेंगे जी हम कि वोल्टेज प्रॉपर आ रहे हैं इसमें कि नहीं आ रहे। तो ये जो एक कन्वर्टर लगा हुआ है इधर का, जहाँ से जो टांका आकड़ा हुआ है जी इसका वायर का,
यही प्रॉब्लम है इसको। इसमें देखते हैं जो वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं और कितने आ रहे हैं। ये वोल्टेज इधर तो आ रहे हैं। ये एक बक कन्वर्टर लगा हुआ है, ये देखें जी। इधर वोल्टेज आ रहे हैं जी। पच्चीस पॉइंट 6 वोल्ट आ रहे हैं इधर, ठीक है। तो ये इसका साउंड आईसी लगा हुआ है जी, ये वाला CD1517 SP, ये साउंड आईसी इसका जी। तो इसको 12 वोल्टेज चाहिए जी इसको ड्राइव करने के लिए। ये बक कन्वर्टर है जो 25 वोल्ट से 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है। तो अब हम इसको देखते हैं जी। इस कार्ड के वोल्टेज को चेक करते हैं जी। ये देखें जी 5.2 वोल्ट जा रहे हैं। ये कार्ड रन हो रहा है जी, 5 वोल्ट पे रन हो जाता है ये। इनपुट 12 वोल्ट होते हैं, यहाँ पर जो रेगुलेटर लगे होते हैं जी दो, जिसको 5 वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं। फिर अब आगे से 3.3 वोल्ट में कन्वर्ट होते हैं जी सिस्टम ऐसे रन करने के लिए। तो कार्ड के 5 वोल्ट आ रहे हैं इसलिए कार्ड चल रहा है, और 12 वोल्ट जो साउंड ऐसी के लिए हैं वो नहीं इसको मिल रहे। ये इसका टांका टूटा हुआ है जी। अब इस टांके को ला के हम देखते हैं कि क्या होता है, फिर आपको दिखाते हैं जी। हमारा सोल्डरिंग आयरन गर्म हो चुका है जी। तो अब इसको सोल्डर करते हैं जी। ये प्लग को उतार लें जी, इसी प्लग को। जी हमने सोल्डर कर दिया है जी इधर। अब दोबारा ऐसी प्लग लगा के देखते हैं कि जहाँ पर रिक्वायर्ड 12 वोल्ट जा रहे हैं कि नहीं। ये लाइट भी ऑन हो गया जी इसकी, बक कन्वर्टर की लाइट ऑन चुकी है। तो हम अब इस LCD को ऑन करते हैं इधर से। वोल्टेज वैसे भी आ गए हैं जी 12 इधर। तो अब हम वोल्टेज को चेक करेंगे कि 12 वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। अब इस कन्वर्टर का मसला हो गया है, तो चेक करते हैं जी वोल्टेज 12। ये देखिए जी 11.1 वोल्ट जा रहे हैं। तो इधर भी वोल्टेज वोल्टेज इधर भी हो गए हैं जी, ओके। वोल्टेज आ रहे हैं जी प्रॉपरली। ठीक हो गया जी।
अब हम इसको स्पीकर लगा के इसको चला के देखते हैं जी। इसको इसकी पैनल को लगाते हैं पहले, फिर इसको ऑन करके देखते हैं जी। उम्मीद तो है जी इंशाल्लाह ठीक हो गया होगा, क्योंकि यही फॉल्ट लग रहा था। अब जिसके पैनल को लगाते हैं, जैसे हमने तला था वैसे लगा देंगे जिसको। सबसे पहले तो ये जैक्स लगाते हैं जिसके वाटर जैक्स। जैक्स को लगाने के बाद हम इसको चेक करेंगे जी। चेक लग गए हैं जी। अब इसका LVDS चेक लगाते हैं। LVDS चेक, इस चेक ध्यान से लगाना पड़ता है जी। ये हमारा जैक लग गया जी। अब जो स्पीकर्स के जैक हैं, इसके जैक्स ये भी लगाते हैं जी। जो स्पीकर हैं इसके, इसमें अभी जैक्स लगाएंगे हम। स्पीकर का जैक लग गया जी। ये दूसरा स्पीकर है इधर, देख सकते हैं। तो दूसरा जैक भी लग गया है जिसमें। अभी इसको ऑन करके देखते हैं जी। इसी तरह से ऑन करके देखते हैं। तो जी हमारी LCD ऑन हो गई है जी। अभी मूवी लगाते हैं इसमें। इसको लो जी, हमारी LED बिल्कुल ठीक हो चुकी है जी। इसको यही मसला था, तो अब हम इसको फिट कर देंगे जी। शर्म नहीं आती अपने आप को वकील कहंदियां नु। ऐसी अच्छी मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। और इसके साथ बेल के आइकन को दबाएं ताकि हमारी तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो अच्छे लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ जी।